दोस्तों ये लड़की अपने हस्बैंड को गले लगाती है और उसके पैसे निकालकर अपने पर्स में रख लेती है और उसका हस्बैंड यह करते हुए देख लेता है। वह वापस पैसे निकालता है और अपनी स्कूटी के डिग्गी में रख देता है। लेकिन जब लड़की पीछे हटती है तो देखती है अपने पर्स में पैसे नहीं है, तो वह अपने हस्बैंड पर चिल्लाने लगती है और उसकी जेबें टटोलने लगती है और उससे कहती है कि पैसे तुमने ही लिए हैं। हस्बैंड साफ साफ मना कर देता है कि मैंने नहीं लिए। लेकिन लास्ट में जो होगा वो जानने के लिए आपको वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। वो लड़का और लड़की दोनों वहाँ से चले जाते हैं, लेकिन बाद में लड़का आता है और अपने पैसे चुपचाप से निकाल लेता है। दोस्तों प्लीज वीडियो को शेयर जरूर करना।